फिर आप समझ रहे हैं तुक्का लगा है इंसानों को गोल्ड में से इतना प्यार क्यों है हर चमकती चीज से क्यों नहीं प्यार गोल्ड के साथ क्या है हमारा गोल्ड के साथ क्या ताल्लुक है, है। गोल्ड को क्यों इतनी वैल्यू देता है इंसान क्योंकि चलता हुआ रहा जी दादा हजूर उनके दादा हजूर और उनके दादा हजूर और उनके, उनके हजारों साल से गोल्ड को वैल्यू दी तो हमने कहा बस वरना गोल्ड ऐसी और भी चमक चमकती और भी मेटल्स हैं गोल्ड ही को क्यों गोल्ड के पीछे पुरानी तहजीबों ने एक्सपेरिमेंटेशन की हुई थी गोल्ड वॉज यूजेबल एंटिटी जेवर के लिए नहीं होता था गोल्ड गोल्ड पहले जरा गोल्ड के साथ काम भी करती थी पिछली में कुरान बार बार पढ़ता हूँ कि जो रॉक्स है और जो वाटर है वो ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं उनके बीच रिलेशन है जैसे अल्लाह तला बनी इसराइल के बारे में बात करते हैं और कहते हैं कि उनके दिल पत्थरों से भी सख्त हो गए और पत्थर जब पत्थर मतलब ऐसे भी होते हैं कि वो उनसे नहरें निकल जाती हैं या फिर कुछ पत्थर फट पड़ते हैं उनसे पानी निकल जाते हैं तो फिर दरिया से उसका काफ़ी कनेक्शन है वहाँ पे फिर पत्थर का इन जनरल भी ऐसा लगता है कि Question जो क्या? तो वही मुझे समझ बेसिकली मैं रिलेशन समझना चाहता हूँ अगर कुछ एंगल है क्या इसको देखने का जी जी क्यों नहीं एंगल क्या हो गया आपको आ, पत्थर एलिमेंट है आ, पानी भी एलिमेंट है ये तो अलग अलग इंडिपेंडेंट एलिमेंट्स इनको आपस में कनेक्ट किया गया चीजें करते हैं कुरान पाक की रोशनी में आपको चलेगा इनको साउंड कनेक्ट करती है ठीक है साउंड कनेक्ट करेगी तो सो आ, लाइट जो है और साउंड जो है ये ये वेरिएबल्स हैं जिनके थ्रू आपको आपको मैथमेटिक्स क्यों मैं सिखाना चाह रहा हूँ साउंड जो है ना साउंड की अपनी मैथमेटिक्स है मैं क्यों कुरान पाक से मैथमेटिक्स की बात कर रहा हूँ कुरान पाक बताता है मैथमेटिक्स क्या है जियोमेट्री ऑफ द यूनिवर्स जियोमेट्री क्या है मैथमेटिक्स है सो बिल्कुल इस तरीके से रॉक्स किस तरीके से आपने देखनी है रॉक रॉक का एलिमेंट ठीक है पहाड़ का एलिमेंट ठीक है अर्ध का एलिमेंट ये देखना है पानी का एलिमेंट तो इसकी इसकी पूरी की पूरी जो फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स है ना यू नी टू अंडरस्टैंड वो कैसे पर चलता है वो हमें हिस्टोरिकल एविडेंसिस से भी कुरान पाक के अंदर भी इंजील के अंदर भी के अंदर भी अहदीस के अंदर भी ये सारे के सारे मामला किस तरीके से किस एंगल से देखने वो आपको बच चलेगा कि आपने ठीक कहा आप खाली पत्थर नहीं एगो इसको मैं पहाड़ बोलूंगा पहाड़ के अंदर जो शेप होती है वो जो शेप है उस पत्थर की वो पहाड़ की वो बहुत सिग्निफिकेंट जियोमेट्रिकल वैल्यू रखती है उस वैल्यू को डिकोर करना बहुत जरूरी है छोटा करके बता रहा हूँ तेज बोल रहा हूँ ताकि जिस बंदे ने इसके अंदर से खुद खुराफात निकालनी है या खुद एतराजात करने हैं तो वो स्लो मोशन में करता रहे मगर इसने समझना उसको पता चल जाए कि जितनी भी वही आई है पहाड़ों के ऊपर आई जितनी भी एंट्री एग्जिट पॉइंट्स हैं फरिश्तों के वो पहाड़ों के ऊपर ही हैं तो कोई ना कोई तो बात है अब वो क्या है वो पिरामिड से लें और गार हिरा तक जाए कोई तू से लें या साबिकाफ तक जाए जुलकरनैन को देखें आप या अगर साले को देखें आपको पता चलता है कि भाई मसला इसी तरीके सॉल्व हो सकता है या जाल को भी देखें तो पहाड़ों की तरफ जाए लिटरली हुकम है पहाड़ों की तरफ जाओ तो क्या है ये ये मामला क्या है वहां पे ऐसा क्या होता है इसकी मैथमेटिक्स को डी करना इसकी रेजोनेंस की इसकी साउंड की इसके ऊपर साउंड की जो एप्लीकेशन है उसकी डी कोडिंग डिसाइफरिंग कैसे करनी बेसिक लेविटेशन कैसे करनी पत्थरों की ठीक है आप समझ रहे हैं रामे मिस्र कैसे बन गए जो साउंड एंड लाइट द टू थिंग्स अब इसके पीछे मैं अपनी क्या थ्योरी रखता हूँ उसको किसी और दिन बैठक में लेके आएंगे आ, नहीं बिल्कुल मैं बेसिकली आ, समझ रहा हूँ साउंड असल में ना साउंड जाने मैं इसमें ना चाह रहा हूँ कि वो ज्यादा ज्यादा सवाल ले सकूं इससे छोटा कर रहा हूँ मेरी टीम ने कहा था तीन तो मिनट से ऊपर जवाब ना देना साउंड असल में वेव है वेव का मतलब है। फिजिक्स वेव का मतलब मैथमेटिक्स है सो यू कैन अंडरस्टैंड कि मैं किस तरीके से मैथेमेटिक्स में एंटर करना चाह रहा हूँ मुसलमानों के बच्चों को ताकि वो इसको कुरान पाक की लाइट में हदीस की लाइट में हिस्ट्री ऑफ साहबा अंबिया की जो वाक्यात हुए वो हमें बहुत बड़ी निशानियां मिलनी अल्लाह तला क्या है निशानियाँ हमने देखना नहीं अल्लाह तला कह रहे हैं क्या तुमने गौर किया है जब ये वाक्य हुआ था अल्लाह तला हमें दिमाग खोलने के लिए बता रहे हैं जरा सोचें तो सही एंगल कैसे देखना आपने ओके सो यू यू नीड टू रियली जब अल्लाह तला कहते हैं ना क्या तुमने उनके हाल पे गौर किया फिर आगे जो भी वाकया बताते हैं जैसे बनी साहि को अल्लाह ने मार दिया फिर दोबारा जिंदा किया और वो उठ के आ गए ठीक है क्या तुमने उनके हाल पे गौर किया इसका मतलब देखें अरबी में क्या उर्दू में क्या क्या तुमने उनके हाल पे गौर किया उर्दू में वो दिमाग की नस पकड़ी नहीं जा सकती अरबी क्लियरली बता रही है कि भैया ये एक निशानी है इसके थ्रू तुम बहुत कुछ डिसाइफर कर सकते हो आगे के मसाइल हल हो जाएंगे इससे अल्लाह ताला के यहाँ को तुक्के नहीं है अल्लाह ताला ने कुरान पाक में वो चीजें डाली हैं जो हमारी आखिरत क्यामत तक के काम आनी है इसको किस तरीके से एज अ इंस्ट्रूमेंट यूज करना है ये सोर्स से हमारी आगे के बड़े मसाइल को डी करने के लिए कुरान को इस एंगल से कोई देख ही नहीं रहा अल्लाह कह रहे हैं क्या तुमने उनके हाल पे गौर किया क्या गौर किया अल्लाह ने पीस ऑफ द पजल दिया कि निकालो इसमें से जितना भी निकाल सकते हो इल्म का खजाना खोल दिया तुम्हारे अंदर वो मैंने एंगल दे दी वही तो मैं कह रहा हूं न्यूटन के सर पर सेब गिरा उसने गौर करके ग्रेविटेशन के लॉ निकाल दिए हमारे सामने पूरा कुरान गुजर गया मगर नहीं हमने गौर नहीं किया so, जब ताला ने इस तरीके से बताया का, लिया, क्या है करने के लिए आज बताई सोचे सिद्दीक नबी और रसूल नबी में क्या फर्क है अल्लाह ताला ताला ने बता रहे अब कहा गौर किया नहीं हमने नहीं किया मतलब मूसा की कहानी पे गौर किया नहीं किया बागवान ने किस्से पे किया नहीं किया जुल्कर नायन पे किया नहीं किया हम गौर ही नहीं कर रहे तो अल्लाह तला ने एक साहब के साथ वाकियात में क्या बताएं ये एलिमेंट्स के साथ ही सारे वाकियात हुए में आप क्या सोचते हैं जुलकर नायन ने क्या मंगवाया था एलिमेंट्स मंगवाए थे क्या कॉपर लेके आओ कॉपर वे फिर आयरन लेके आओ आयरन एंड कॉपर ये गौर क्यों नहीं किया हमने किसके साथ मिक्स किया रॉक्स के साथ जो आप बोल रहे हैं क्या कॉम्बो होता है पिरामिड्स के नीचे से किस दो एलिमेंट्स को गुजारा और गोल्ड आप ने? लगा है इंसानों को गोल्ड में तो हमारा गोल्ड के साथ क्या ताल्लुक है गोल्ड को क्यों इतनी वैल्यू देता है इंसान क्योंकि चलता हुआ रहा है जी दादाज उनके दादा हजूर उनके दादा हजूर उनके, उनके हजारों साल से गोल्ड को वैल्यू दी तो हमने कहा बस वरना गोल्ड जैसी और भी चमक चमकती और भी मेटल्स हैं गोल्ड ही को क्यों गोल्ड के पीछे पुरानी तहजीबों ने एक्सपेरिमेंटेशन की भी थी गोल्ड वाज द मोस्ट यूजेबल एंटिटी जेवरात के लिए नहीं होता था गोल्ड पहले बड़े जरा गोल्ड के साथ काम भी करती थी पीछे तहजीबें हमने औरतों को वो गिफ्ट के लिए और जेजों के लिए रखा हुआ गोल्ड सोचे ये ये मामला है आप रॉक्स की वॉक करें रॉक्स तोल्ला ने कुरान में बता दिए ये जबाल के साथ हुआ क्या था जबाल ने खुद बोल दिया खुद क्या था अल्लाह मुझे नहीं चाहिए अमानत ये बहुत बड़ा बोझ है जो मेरे पे नहीं आएगा मेरे से नहीं ये संभाला जाएगी ये मानत आपकी जबाल भी डायलॉग करता है वो भी रिएक्शन दे रहा था जी दे रहा था ओके okay, अर्थ को एलिमेंट के तौर पे लेने के मुझे प्लान अर्थ बना दिया अर्थ अर्थ इज नॉट अर्थ अर्ध अल्लाह ताला ने बताया हर सारे प्लान अर्थ हैं हमने क्या कहा प्लानट अर्थ अर्थ है अर्ध है बस बाकी सैटर्न क्या है वो अर्ध नहीं है वो क्या है फिर सैटर्न हवा है जैसेवाद है सैटरन सो, सो, सोचे जरा मर्क्यूरी क्या है वीनस क्या है अर्ध नहीं अरबी में वो अर्ध है मतलब कुरान पाक की अरबी में कि वो भी अर्ध है और भी समावात है उनमें भी प्लान हैं वो भी अर्ध है अल्लाह तला जब कहते हैं ना स्टैंडर्ड ये स्टेटमेंट किया है अर्ध खलीफा तो अर्ध क्या है आदमी साम तमाम प्लेनेट्स के ऊपर आपको सुपरविजन दे रहे हैं। सो so, ये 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 मैंने बहुत कंडेंस कर दिए सारी बात इसको जरा पास करें खोलें एक गुंजल जो मैंने ओ जो एक पूरा का पूरा एक क्यूब बना दिया इसको खोलें इसके पीसीस पज़ल को खोलेंगे तो आपको पता चलेगा मैं क्या कह रहा हूं मैंने पाग किस तरीके से हमारे दिमागों को मरकूज कर रहा है कि इसके अंदर एक निशानी है मेरी निशानी अल्लाह आयत बोलते हैं इधर मैंने एक निशानी अल्लाह ने निशानी के तौर पर ये वाक़ किया तुम्हारे लिए मगर हमने नहीं वो हमने हमने आयत को क्या लिया हुआ है अरबी में लिख, लिखा हुआ एक जुमला ये आयत है अल्लाह ताला ने ये कह रहे हैं इस अरबी के अंदर जो लिखा हुआ वो भी तो पढ़ वो है आयत जो मतलब निकलेगा वो आयत है नहीं वो अरबी में जहां से शुरू किया है ना कि बस अलिफ लाम मीम ये एक आयत है ठीक है अच्छा तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं ये निशानी है एक इसको खोजना नहीं है अलिफ लामी में क्यों जालिकल कल बफी यही क्यों जालिका तो वो होता है कुरान पाक को वो कैसे कह रहे हैं अल्लाह ताला तिल का क्यों नहीं बोला अल्लाह ने जालिका क्यों बोल दिया नहीं नहीं कोई हमने सोचने नहीं कोई गौर करना ही नहीं हमने सोचे अल्लाह ताला कुरान पाक में कह रहे हैं ये वो किताब है तो ये कहना अल्लाह ताला ये कहे हा दिल किताब तिलकल किताब नो निकल किताब वो किताब नहीं जी मुसलमानों ने नहीं उलमा ने किया वैसे कहां फिक्र नहीं करे तो ये ना हो यहां पे कोई कमेंट कर रहा हो आपको क्या पता आपने कुछ तफसीर ही नहीं पढ़ी मैं आपको बता रहा हूं आम बंदा कुरान गौर करने के लिए नहीं सवाब के लिए पढ़ रहा है अल्लाह कह रहे हैं गौर करने की किताब दे रहा हूं हम कह रहे हैं अल्लाह गौर नहीं करेंगे बाकी सब कुछ करेंगे कुरान के साथ बच्चियों की शादियां भी करेंगे गौर नहीं करेंगे तो फिर ये रॉक्स तो बहुत बड़ी बात कर दी आपने फिर पानी तो बहुत बड़ी बात कर दी है साउंड बहुत बड़ी बात है लाइट बहुत ही बड़ी बात है नूर कह दिया अल्लाह ने ये चार पांच एलिमेंट्स मैं खाली बता रहा हूं इसकी खाली फिजिक्स निकाल दी हमने ना तो पूरी अगली हजार गैर मुस्लिमों की नस्लों में भी एहसान कर जाएंगे हमारे बच्चे खाली इन चार एलिमेंट्स को पकड़ लिया जो आपने बोले हमें रॉक बोला वाटर बोला लाइट साउंड को भी पकड़े इसकी इसके लिए मैं मैथमेटिक्स सिखाना चाह रहा हूं मुसलमानों को फिजिक्स सिखाना चाह रहा हूं मुझे कोई शौक नहीं फील्ड में जाने का मुझे शौक है बच्चे कुरान में दाखिल हूं ठीक है मैंने थर्टी एट फोर्टी टीचर्स के इंटरव्यू लिए हैं कि भाई कुरान पाक से मैथमेटिक्स समझ आई है वो पता क्या टीचर के टीचर्स के बोलते हैं बड़े बड़े माहिर टीचर बीस बीस साल का एक्सपीरियंस कुरान का क्या ताल्लुक है मैथ से अगले सेकंड में इंटरव्यू खत्म अंकल अल्लाह हाफिज तुझे यही नहीं पता सोर्स कोड में आ रहा है नौकरी अप्लाई की हुई तो ट्यूशन अकेडमी खोली है मैंने लेटली ये ये तो नहीं हो मामला ऐसे तो नहीं चलने देंगे ना तीन महीने में डिले हुई है टीचर सिलेक्शन के बाद दोबारा से असेसमेंट हुई टीचर्स की कि हाँ भाई मैथमेटिक्स को कोई सी आयत लेके आप मुझे बता तेरी सेंस क्या मैथमेटिक्स ऐसे छह सौ पांच में मैथमेटिक्स कुरान कुरान की क्या आयत रहमान रहीम करके के एक के इक्वेशन सॉल्व कर दूंगा एक आंटी तो ये भी बोल रही थी कि मैं भी बिस्मिल्ला पढ़ की क्लास लेती हूँ इन लोगों ने तो नहीं आप मुसलमानों को मैथ्स और कुरान पाक और मुसलमानों को मैथ्स के पैशन में लेके जाना एनर्जी कुरान की चाहिए मुझे मेरे पास न्यूक्लियर रिएक्टर है वी आर गोइंग टू गो थ्रू फिजिक्स वी आर गोइंग टू गो थ्रू मैथ्स वी कुरान थ्रू मैथमेटिक्स टू वेयर टू बिगर प्रॉब्लम्स To finding the solutions to the bigger problems, theorizing the bigger problems, uh, the bigger events and phenomena. Inshallah.